डोमिनोज का सबसे महंगा पिज्जा अच्छा होता है या फिर पिज्जा हट का? और ये जानने के लिए हम पहले आ गए डोमिनोज में, जहाँ बहुत ही ज्यादा भीड़ थी। लेकिन दूसरी ही तरफ पिज्जा हट में तो बर्फ पड़ने वाली। और फिर मैंने दोनों के मेन्यू में से सबसे महंगे पिज्जा ऑर्डर कर दिए और एक टाइमर स्टार्ट कर दिया। अब देखते हैं किसकी सर्विस ज्यादा फास्ट है। जहाँ डोमिनोज ने ऑर्डर कंप्लीट किया 13 मिनट में, वहीं पिज्जा हट को लग गए कुछ 20 मिनट। फिर दोनों पिज्जा लेकर हम मॉल के फूड कोर्ट में आ गए, जहाँ इन दोनों पिज्जा पे मुकदमा चलने वाला है कि कौन सा बेटर है। तो सबसे पहला टेस्ट लुक्स, जिसका पॉइंट मिलता है पिज्जा हट को। अब सेकंड टेस्ट चीज पुल, जिसमें दोनों ही पिज्जा एक केस हार गए। अब तीसरा टेस्ट टॉपिंग, और दोनों ही पिज्जा में 7-7 टॉपिंग्स थी, लेकिन मुझे डोमिनोज की टॉपिंग्स थोड़ी बेटर लगी। और अब लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट